नमस्ते, मैं निमिषा हूँ और इधर फर्स्ट टाइम आज मैं आई इधर अपने हस्बैंड के साथ और बहुत कफ था मुझे, बहुत ज़्यादा थ्रोट थ्रोट इरिटेशन हो रहा था। तो डॉक्टर लता के पास जैसे ही मैं गई तो उन्होंने मुझे कुछ कलर थेरेपी किया। मैं बहुत ज़्यादा खाँस रही थी, मेरा इरिटेशन बहुत बढ़ा हुआ था। तो सडनली देखा कि एकदम इंस्टेंट एक्सपीरियंस ये हुआ कि वो रुक गया। ये मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है ये कलर थेरेपी का। बहुत परेशान थी, टायर्ड लग रहा था मुझे, खाँसते-खाँसते। अचानक से थोड़ा राहत हो फ़ील हो रहा है मुझे। थैंक यू, बहुत हेल्प मिला उससे। ये भी सीखने को मिला ये सारे चीज़ें। थैंक यू, थैंक यू।